दोस्तों, तो मैं आज आपको फ्लूट अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। ये फ्लूट मैंने ऑर्डर किया सानवी फ्लूट से। कल ये ऑर्डर ये मुझे आ चुका था, तो मुझे आज टाइम मिला तो मैंने आज सोचा कि अनबॉक्सिंग करके ही आपको दिखा देता हूँ। और मैंने इसको फ्लूट को अभी तक बजाया नहीं, लेकिन मैं आपको बजा के भी दिखाऊँगा इसका टोन क्वालिटी कैसा है साउंड का। प्रॉपर फ्लूट तो एकदम प्रॉपरली ट्यून है, क्योंकि उन्होंने मुझे ट्यून करके वीडियो भेजा था यूट्यूब पे, एंड पर्सनली भी भेजा कि ये तीनों की तीनों बांसुरी एकदम ट्यूनिंग में परफेक्ट है। तो ये देखो, इनका ब्रांड नेम भी यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, शानवी फ्लूट। एंड पैकेजिंग भी बहुत अच्छी है। इंडिगो कार्गो से आया है मुझको ये, फ्रॉम असम। सो अभी लेट्स अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट। वाह, क्या देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है फ्लूट। टाइम वेस्ट ना करते हुए फटाफट अनबॉक्सिंग कर देते हैं। ओ वाह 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 वाह, स्टार्टिंग में बहुत अच्छा फ्लूट मिला मुझको, छोटा सा। ये तो कृष्णा के लिए बहुत अच्छा लगेगा। अभी तो और भी है इसमें, तो ये हो गया फ्लूट हमारा। हाँ, तो ये देखिए, वाह, देखने में कितने सुंदर लग रहे फ्लूट बांसुरी। मुझे लगता है कि जितने सुंदर देखने में उतने अच्छे भी बजाने में भी होंगे। और इस पे मैंने स्पेशली अपना नाम यहाँ पे इनग्रेव कराया है। यहाँ पे नाम दिखाइए, ये देखिए, मैंने अपना नाम इनको पर्सनली रिक्वेस्ट करके लिखने को बोला था, इन्होंने लिखा है। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे देखने में कि ये मेरा नाम लिखा है। और ये तीनों फ्लूट लेफ्ट हैंडेड फ्लूट है, क्योंकि मैं लेफ्ट हैंडेड फ्लूटिस्ट हूँ ना, इसके लिए। सो अभी एक एक करके साउंड चेक कर लेते हैं। ओह वाह वाह, ये देखिए, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है। ये मैं मंदिर में रखूँगा अपने कृष्णा जी के पास, और इन्होंने ये मुझे फ्री में दिया है एज अ गिफ्ट। मैंने ऑर्डर किया था, तो इसके लिए न्यू ईयर के फर्स्ट मंथ में इन्होंने मेरे को ये भी गिफ्ट दिया। सो थैंक यू फॉर सानवी फ्लूट। ये है ई मिडल। अभी इसका क्वालिटी चेक करते हैं साउंड का। ई का साउंड। अभी इसका चलो इस पे एक गाना ट्राई करते। तो ये हो गया सी शार्प का साउंड चेकिंग। अभी ये ई बेस, ये तो भी फ्लूट में पहली बार बजा रहा हूँ। ई बेस,
ये तो बजाना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि मैं पहली बार हाथ में लिया हूँ, फिर भी चेक करता हूँ। ये तो बजाना थोड़ा मुश्किल है, हार्ड है। तो ये है साउंड का इसका क्वालिटी। अभी मैं ये फ्लूट अब पहली बार हाथ में लिया, इसके लिए मेरे को इसको बजाने के लिए थोड़ा अनकम्फर्टेबल हो रहा है, लेकिन मेक श्योर मैं करता हूँ आपको मैं इसको जल्द से जल्द अच्छी से बजाना सीखता हूँ। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। आप सभी लोग का मैं धन्यवाद करता हूँ ये वीडियो देखने के लिए। एंड थैंक यू शानवी फ्लूट फॉर गिविंग मी दिस मच बेटर फ्लूट्स। सो मिलते हैं अगले वीडियो में एक लेसन्स के साथ और एक अच्छे डिटेल वीडियो के साथ। राधे राधे।